हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग। स्वागत है आपका हमारी आज की हिंदी की क्लास में। तो आज हम करेंगे हिंदी पाठ्य पुस्तक 7 का अध्याय 1, शक्ति और क्षमा, कविता। तो आज हम क्या पढ़ेंगे? कविता। अध्ययन से पूर्व, बिफोर स्टडी। तो बच्चों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये एक गुरुकुल है या फिर आश्रम है। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो गुरु हैं वो शिष्यों को कुछ शिक्षा दे रहे हैं। आइए देखते हैं वो क्या शिक्षा दे रहे हैं। व्यक्तित्व का आधार क्या है? तो गुरु जी कहते हैं, क्षमा, दया, तप, त्याग एवं मनोबल ही व्यक्तित्व का आधार है। तो बच्चों, वो क्या बता रहे हैं कि व्यक्तित्व का आधार क्या होता है? क्षमा, दया, तप, त्याग एवं मनोबल ही व्यक्तित्व का आधार होता है। कविता परिचय, पोयम प्रीव्यू। शक्ति के बिना किसी भी लक्ष्य की प्राप्ति असंभव है। तो हम इस पोयम में क्या जानेंगे कि शक्ति के बिना किसी भी लक्ष्य की प्राप्ति जो है वो असंभव होती है। अगर शक्ति नहीं होगी तो आप अपना लक्ष्य भी प्राप्त नहीं कर पाएंगे। कठिन शब्द, डिफिकल्ट वर्ड्स। नाही नाही, ग्रहण, सहनशीलता, क्षमाशीलता, रंतारैन, सुभाषित। क्षमा, दया, तप, त्याग, मनोबल सबका लिया सहारा, पर नर व्याघ्र सुयोधन तुमसे कहो कहां कब हारा। तो बच्चों, यहाँ पे जो है भीष्म पितामह महाभारत का युद्ध खत्म होने के बाद युधिष्ठिर को समझाते हैं कि तुमने क्षमा, दया, तप, त्याग सभी का सहारा लिया, लेकिन नर व्याघ्र सुयोधन तुमसे कहो कहां कब हारा। लेकिन फिर वो पूछते हैं कि नर व्याघ्र दुर्योधन बताओ तुमसे कब, कहां और कब हारा। क्षमाशील हो रिपु समक्ष तुम, विनित हुए विनित जितना ही, दुष्ट कौरवों ने तुमको कायर समझा उतना ही। तो वो क्या कहते हैं कि युधिष्ठिर तुम क्षमाशील हो और जितना ही तुम विनम्र होते गए उतना ही तुम्हें जो है कौरवों ने कायर समझा। अत्याचार सहन करने का कुफल यही होता है, पौरुष का आतंक मनुज कोमल होकर खोता है। तो बच्चों, इसमें वो समझाते हैं कि अत्याचार को सहने का जो कुफल होता है वो यही होता है कि इंसान जो है कोमल होकर अपना पौरुष आतंक खोता है, यानी कि पौरुष होने का डर या पौरुषार्थ खोता है। क्षमा शोभती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो, उसको क्या जो दंतहीन विष रहित विनीत सरल हो। यानी वो फिर कहते हैं क्षमा उसको शोभित करती है जिसके पास जहर हो, उसको नहीं जो कि दंतहीन हो, विष रहित हो, विनीत सरल हो। यानी कि उसको नहीं शोभती क्षमा जो दंतहीन हो, जिसके पास कोई विष ना हो, जिसके पास कोई विनीत ना हो और जो आसान हो। 3 दिवस तक पथ मांगते रघुपति सिंधु किनारे, बैठे पढ़ते रहे चंद अनुनय के प्यारे प्यारे। तो बच्चों, यहाँ पे फिर भीष्म पितामह युधिष्ठिर को बताते हैं कि 3 दिवस तक जो श्री राम है वो समुद्र के किनारे बैठे रहे और उन्हें प्यारे प्यारे छंद पढ़कर उन्हें बुलाते रहे, उनसे रिक्वेस्ट करते रहे। उत्तर में जब एक नाद भी उठा नहीं सागर से, उठी अधीर धधक पौरुष की आग राम के सर से। तो बच्चों, जब भगवान श्री राम उनसे प्यारे प्यारे छंद बोलकर उन्हें बुला रहे थे, उसके बाद भी सागर से जो है एक आवाज भी नहीं आई। तो उसके बाद जो है श्री राम जी का गुस्सा थतक गया और उन्होंने सागर की तरफ यानी सिंधु की तरफ बाण साध दिया। सिंधु देह धर त्राही त्राही, कहता आ गिरी शरण में, चरण पूज दासता ग्रहण की, बंधा मूड बंधन में। तो बच्चों, जैसे ही श्री राम ने जो है समुद्र की तरफ बाण साधा, उसके बाद जो है समुद्र देव जो है वहां पे प्रकट हुए और उनसे क्षमा मांगने लगे और उनकी चरणों के दास बन गए। और उन्होंने क्या है, अपनी इस मूर्खता से जो है अपने आप को एक बंधन में बांध लिया। यानी कि वो पहले भी आ सकते थे, लेकिन वो कब आए? जब उनपे धनुष साधा गया। सच पूछो तो सर में ही बसती है दीप्ति विनय की, संधि वचन सम पूजे उसी का
जिसमें शक्ति विजय की। तो इसमें बोलते हैं कि सच पूछो तो सर में ही बसती है दीप्ति विनय की, यानी कि बाण में ही बसती है विनम्रता का भाव। संधि वचन सम पूजे उसी का जिसमें शक्ति विजय की, और सभी लोग उसी के वचन पूछते हैं जिसमें की शक्ति होती है या जिसने शक्ति को विजय कर लिया होता है। सहनशीलता क्षमा दया को तभी पूजता जग है, बल का दर्प चमकता उसके पीछे जब जगमग है। इसमें कहते हैं सहनशीलता क्षमा और दया को तभी लोग पूछते हैं, बल का दर्प चमकता उसके पीछे जब जगमग है। जब उसके पीछे जो है बल का दर्प चमकता है जगमग, यानी कि उसके पीछे जब शक्ति चमकती है, यानी कि अगर उसके अंदर शक्ति है तभी उसकी क्षमा सहनशीलता दया को जग पूजेगा। तो बच्चों, इस कविता को लिखा है रामधारी सिंह दिनकर जी ने। कविता का सारांश, समरी ऑफ द पोयम। द पोयम emphasizes virtues such as forgiveness, compassion, and endurance. It speaks about various qualities and the strength of character necessary to uphold righteousness and justice. The narrative describes the scene where a virtuous and a wise figure, despite being severely injured and facing death, continue to uphold his duties and principles. तो बच्चों, इस कविता में हमने जाना कि दया, क्षमता, तप, सहनशीलता ये सभी जो है मनुष्य के गुण हैं जो होना जरूरी है, लेकिन इन सभी गुणों को महत्व तभी मिलता है जब इनके पीछे बल की शक्ति हो, यानी कि इंसान का शक्तिशाली होना भी आवश्यक है। शब्दार्थ, वर्ड मीनिंग। नर व्याघ्र, मनुष्य रूपी सिंह, लायन अमंग मेन। मूड, मूर्ख, फूल। सर, बाण, एरो। रिपु, शत्रु, एनिमी। संधि वचन, सुलह की बातें, वर्ड्स ऑफ पीस, कॉन्सिलेशन। अनुनय, खुशामद, फ्लैटरी। भुजंग, सांप, स्नेक। गरल, विष, पॉइजन। नाद, शब्द, साउंड। उच्चारण करें, प्रोनाउंस। समपूज्य, दंतहीन, त्राही त्राही, अधीर। ग्रहण, सुयोधन, सहनशीलता, मनोबल, क्षमाशीलता। अभ्यास, एक्सरसाइज। जरा बोलिए, स्पीकिंग स्किल्स। प्रश्न 1, दिए गए प्रश्नों के उत्तर बताइए। आंसर द गिवन क्वेश्चन, यानी हमें बोलकर उत्तर देने हैं। क, प्रस्तुत कविता में रघुपति किससे पथ मांगते हैं? तो प्रस्तुत कविता में रघुपति सिंधु से पथ मांगते हैं। ख, पुरुषार्थ की पहचान किन मूल्यों से होती है? तप, दया, क्षमा एवं त्याग से पुरुषार्थ की पहचान होती है। ग, रघुपति की शरण में त्राही त्राही कर कौन आ गिरा? रघुपति की शरण में त्राही त्राही कर सिंधु आ गिरा। घ, विजय शक्ति की प्राप्ति कैसे संभव है? सहनशीलता, क्षमा, दया के द्वारा ही विजय शक्ति की प्राप्ति संभव है। जरा लिखिए, राइटिंग स्किल्स। प्रश्न 2, दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। राइट द आंसर्स टू द गिवन क्वेश्चंस, यानी कि हमें क्या करना है, हमें इनके उत्तर लिख के देने हैं। क, प्रस्तुत कविता की पृष्ठभूमि क्या है? एवं वक्ता की भूमिका का निर्वहन किसने किया है? इस कविता के वक्ता रामधारी सिंह दिनकर जी हैं, जिन्होंने प्रस्तुत कविता की पृष्ठभूमि से ये बताने की कोशिश की है कि शक्ति के बिना लक्ष्य की प्राप्ति असंभव है। ख, क्षमावान शत्रु यदि सामने हो तो युद्ध का परिणाम क्या होगा? क्षमावान शत्रु यदि सामने हो तो शत्रु भी मित्र बन जाता है और विजय जो है निश्चित ही हो जाती है। ग, युधिष्ठिर ने दुर्योधन को किन गुणों का सहारा लेकर हराया? क्षमा, दया, विनीत और नम्रता के गुणों से युधिष्ठिर ने दुर्योधन को हराया। घ, शत्रु किससे भयभीत होकर नतमस्तक हो जाता है? जिसके बल का दीपक जग में जगमगाता है, शत्रु उससे भयभीत होकर नतमस्तक हो जाता है। प्रश्न 3, कविता की छूटी हुई पंक्तियां पूरी कीजिए। कंप्लीट द मिसिंग लाइंस ऑफ द पोयम। तो बच्चों, यहाँ पे कविता से कुछ लाइंस दी गई हैं, आप उनको
लिखेंगे, कंप्लीट करेंगे ढूंढ के कविता में से। प्रश्न 4, उचित विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। मार्क द करेक्ट ऑप्शन विद राइट साइन। किसके बिना क्षमा आदि गुण शोभित नहीं होते? धन, राज्य, शक्ति और क्रोध। शक्ति। ख, जग कब पूजता है? जब बल दर्प हो, जब जगमग हो, जब विनय हो, जब ये तीनों हो। तो जब बल दर्प हो। ग, 3 दिवस तक सिंधु से किसने पथ मांगा? समुद्र ने, रघुपति ने, दुर्योधन ने, युधिष्ठिर ने। तो रघुपति ने। ग, दुर्योधन क्षमाशील था, विनयी था, हिंसक था या स्वार्थी था? तो स्वार्थी था। प्रश्न 5, सही कथन पर सही का अथवा गलत कथन पर गलत का चिन्ह लगाइए। मार्क द करेक्ट स्टेटमेंट विद द राइट एंड द इनकरेक्ट स्टेटमेंट विद द रॉन्ग साइन। क, श्री राम जी के धनुष पर बाण चढ़ाने से समुद्र त्राही त्राही करने लगा। सही। ख, शक्ति के बिना नम्रता और प्रार्थना का कोई आदर नहीं करता। सही। ग, प्रस्तुत कविता के रचयिता रामधारी सिंह दिनकर हैं। सही। घ, प्रस्तुत कविता का केंद्रीय भाव प्रलोभन एवं शक्ति है। गलत। प्रश्न 6, सही मिलान कीजिए। मैच द फॉलोइंग करेक्टली। क, भुजंग, गरल। ख, धनुष, शर। ग, संधि वचन, सिंधु। घ, नर व्याघ्र, सुयोधन। जरा सोचिए, क्रिटिकल थिंकिंग। प्रश्न 7, प्रस्तुत कविता का केंद्रीय भाव क्या है और क्यों है? सोचकर लिखिए। What is the theme of the given poem? Why is it so? Write thoughtfully. तो बच्चों, आपको क्या बताना है? इस कविता का जो भाव है या किस चीज को इसमें केंद्रित किया गया है, आप कविता को पढ़ेंगे, समझेंगे और लिखेंगे। प्रश्न 8, दुर्योधन युधिष्ठिर के क्षमा, दया, विनीत और नम्र आदि गुणों को क्या समझता था? कक्षा में चर्चा कर अपने शब्दों में स्पष्ट कीजिए। Duryodhan thought of Yudhishthira's qualities like forgiveness, compassion, humility, and politeness as what? Discuss in class and explain in your own word. तो बच्चों, जो दुर्योधन था वो युधिष्ठिर के क्षमा, दया और विनीत के गुणों को क्या समझता था? मतलब उसे बेवकूफ समझता था या कमजोर समझता था? आप ये सोचेंगे और डिस्कस करेंगे क्लास में और लिखेंगे। जरा भाषा पर गौर कीजिए। लैंग्वेज स्किल। प्रश्न 9, दिए गए शब्दों के पर्यायवाची शब्द बताइए। गिव द सिनोनिम्स ऑफ द गिवन वर्ड्स। तो हमें क्या बताने हैं? इनके सिनोनिम्स, पर्यायवाची शब्द बताने हैं। का, शत्रु, अरि, रिपु, दुश्मन। तो बच्चों, इसी तरह से आप जो है बाकी शब्दों का भी 3-3 पर्यायवाची लिखेंगे। प्रश्न 10, दिए गए शब्दों के लिंग निर्धारित कीजिए। डिटरमाइन द जेंडर ऑफ द गिवन वर्ड्स। तो बच्चों, यहाँ कुछ शब्द दे रखे, हमें इनके लिंग बताने हैं यानी जेंडर बताने हैं। जैसे क, नर, ये है पुल्लिंग। ख, क्षमा, ये भी पुल्लिंग है। तो बच्चों, इसी तरह से आप बाकी के शब्द भी पढ़ेंगे और समझेंगे कि वो स्त्रीलिंग में आ रहे हैं या पुल्लिंग में और लिखेंगे। प्रश्न 11, दिए गए शब्दों का संधि विच्छेद कीजिए। परफॉर्म द संधि विच्छेद एनालिसिस ऑफ कंपाउंड वर्ड्स ऑफ द गिवन वर्ड्स। तो हमें क्या करना है? संधि विच्छेद। क, उल्लास, उल प्लस लास। ख, युधिष्ठिर, युद्ध प्लस निष्ठर। ग, कदापि,
कदा, रिपीट, कदा प्लस अपी, घ दंतहीन, दंत प्लस हीन। प्रश्न 12, दिए गए शब्दों में उपसर्ग पहचान कर लिखिए। आइडेंटिफाई एंड राइट द प्रीफिक्स इन द गिवन वर्ड्स। तो हमें क्या करना है, इसमें प्रीफिक्स लिखने हैं। हमें क्या करना है, इसमें उपसर्ग लिखने हैं। का पौरुष, पू है इसमें उपसर्ग, ख अनुनय, अनु है उपसर्ग, ग सुयोधन, सु है उपसर्ग, घ अधीर, अ है उपसर्ग। प्रश्न 13, दिए गए शब्दों की वर्तनी को शुद्ध रूप में लिखिए। राइट द करेक्ट स्पेलिंग ऑफ द गिवन वर्ड्स। तो बच्चों हमें क्या करना है, इनके स्पेलिंग को सही लिखना है। क दीप्ति, दीप्ति, भुजंग, ग सक्षम, घ ग्रहण। जरा रचनात्मक कार्य कीजिए, क्रिएटिव स्किल्स। प्रश्न 14, श्री राम जी के उन गुणों को बताइए जिसके कारण उनके बल का दर्प जगमगाता है। मेंशन द क्वालिटीज ऑफ लॉर्ड श्री राम दैट मेक्स हिज स्ट्रेंथ शाइन। तो बच्चों आपको क्या बताने हैं, श्री राम के उन गुणों को बताना है जिनकी वजह से जो है उनका दर्प जगमगाता है। उनको आज भी आप मानते हैं, उन्हें शक्तिशाली मानते हैं। आपको श्री राम के बारे में ऐसी बातें बतानी है। प्रश्न 15, दुर्योधन अपने किन दोषों के कारण हार गया था, नाम बताइए। What were the flaws of Duryodhana that caused his defeat? Name them. तो बच्चों ऐसे कौन से कारण थे जिनके कारण दुर्योधन हार गया, जैसे कि उसके अंदर अहंकार था, वो स्वार्थी था। इस तरह के कौन से दोष उसके अंदर थे जिनके कारण वो हारा। प्रश्न 16, कविता के आधार पर बताइए निम्न प्रकृति किससे संबंधित है। Based on the poem, identify what type of nature is related to the following. तो बच्चों यहाँ पे कुछ शब्द लिखे हुए हैं, यहाँ पे आप पढ़ेंगे और बताएंगे कि कौन सी प्रकृति है वो किससे रिलेटेड है। जैसे क्षमावान युधिष्ठिर, नरव्याघ्र दुर्योधन, मूढ़ सिंधु, दयालु युधिष्ठिर। तो बच्चों इसी के साथ आपका हुआ ये पार्ट पूरा। मिलते हैं अगली क्लास में।